औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, होप यू आर फाइन। दिस इज़ 18th लेक्चर ऑफ योर प्रोग्रेसिव इंग्लिश यूनिट 3 स्कूल डेज। टुडे आवर टॉपिक इज़ चिल्ड्रंस फिक्शन। ओपन योर बुक ऑन पेज नंबर 63। हेयर इज चिल्ड्रंस फिक्शन। द लाफ्टर पोशन। पोशन मीन मेडिसन, लाफ्टर हंसी, उर्दू मीन हंसी, दवाइयाँ। The school in the text is very different from Mr. Gradgrind's school in the schoolmaster. This school is an imaginary. Imaginary mean tasavvurati, khayali school for witches. Witches mean Urdu mean chudele. Yani imaginary school hai ye. This one school is an imaginary school for witches. Chudelo ke liye ye imaginary school hai. Mold and Mildred. Mold and Mildred are pupils at the school. Yani ye dono school ke students hain, and Miss Hardbrome is the school teacher. Aur Miss Hardbrome jo hai wo school ki teacher hai. On this morning the girls have a potion test. They are going to be tested on how well they have learned their spell and recipes for the potion. All the pupils go into the potion laboratory and get out their cauldron. Cauldron means student. Cauldron Urdu mean patila ya kadhao, cauldron. Ready to start test. Find the words in the paragraph above for the following three definitions. First one is a mixture of ingredients. Ingredients mean ajza, juzve tarkibi, used in medicine or magic. The word used is potion. Second is special words spoken to make magic witches. Imaginary you can say, or also you can say witches and imaginary. Third one is a big heavy iron pot used for boiling and cooking. What word used in first paragraph for boiling and cooking? The word is used cauldron. Cauldron mean patila ya kadhao. Word is used cauldron. Now come, this is the teacher, Miss Hardbroom, and these are students named Maud and Milter. Maud and Milter are students and Miss Hardbroom is a school teacher. Now come on next page, page number 63. Paragraph 1. Come along, girls, to a cauldron. यानी कोल्ड्रन मीन वही पतीला जकड़ा, वो बुला रही हैं कि उसकी तरफ आएँ। बार्क्ड मिस हार्डब्रूम, यानी मिस हार्डब्रूम ने जो है बहुत हार्डली उनको बुलाया, कम ऑन टू कोल्ड्रन। टुडे वी शैल मेक अ लाफ्टर पोशन। नो टेक्स्ट बुक टू बी यूज्ड, पुट दैट बुक अवे दिस इंस्टेंट। यानी इंस्टेंट मीन फौरी, फ़ौरन अपनी बुक्स जो हैं वो रखते हैं और कोल्ड्रन की तरफ आएँ जहाँ पे वो आज एक्सपीरियंस करने जा रहे हैं। मेक अ लाफ्टर पोशन। मिल्ड्रेड वर्क क्वाइटली एंड व्हेन यू हैव फिनिश्ड यू मे टेक अ स्मॉल सिप ऑफ द मिक्सचर टू मेक श्योर इट इज़ करेक्टली मेड। यू मे बिगेन। इंस्ट्रक्शन दे रही हैं मिस हार्डब्रूम टू Mildred that you have to work quietly and when you have finished your work you have to take a small sip of the mixture to make sure that you have to make it correctly. यानी जब आप बना लें तो उसका एक सिप जो है आप लें इस श्योर करने के लिए कि आपने करेक्ट बना लिया है। Now come on next paragraph, paragraph 2. Maud and Mildred were sharing a कोल्ड्रन। कोल्ड्रन यानी वो ये दोनों जो हैं मोड और मिल्डर जो है वो की कोल्ड्रन पतीला या कड़ाओं पे काम कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं ऑफ कोर्स, बट अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से
Neither of them had learned that particular spell. लेकिन बदकिस्मती से उन्होंने नीचे जो खास स्पेल थी वो याद नहीं हुई उन्हें. आई थिंक आई कैन रिमेंबर इट वेग्यूली. वेग्यूली मीन्स स्टूडेंट्स मबहम गैर वाजे विस्पर्ड यानी ऐसा से विस्पर्ड हुई मोड ने विस्पर्ड किया बोली बाइट्स ऑफ इट एनी वे शी बिगेन टू सार्ट थ्रू द इन्ग्रीडियंट्स. इन्ग्रीडियंट्स मीन स्टूडेंट्स जुजवे तरकीबी और इज्जा विच हैड बीन लेड आउट ऑन ईच वर्क बेंच. नेक्स्ट पैराग्राफ When everything was stirred, stirred means students move a spoon, यानी चम्मच हिलाना together in the cauldron, यानी पतीले या कड़ों में वो जो थी स्पून हिला रही थी. The bubbling liquid was bright pink. Bubbling liquid जो था वो pink हो bright pink हो गया था. Mildred stared at it doubtfully. Mildred ने जो था उसे doubtfully जो था उसे देखा घूरा यानी doubtfully. मीन जिसमें शक से जिस डाउटफुली शक. आई एम श्योर इट शुड बी ग्रीन. वो कह रही हैं कि आई एम श्योर ये जो है ये ग्रीन होगा. शी सेड इनफैक्ट आई एम श्योर वी शुड लर्न वी शुड हैव पुट इन अ हैंडफुल. हैंडफुल मीन मुट्ठी भर. हैंडफुल मीन उर्दू मीन मुट्ठी भर. हैंडफुल ऑफ पोर्ड पाउंड वीट. पाउंड वीट मीन स्टूडेंट्स उर्दू मीन तालाब मुख्तलिफ पानी. पाउंड वीट गैदर्ड एट मिड नाइट. यानी वो कह रही है कि आई एम श्योर इट शुड बी ग्रीन. ये इसका जो कलर है ये ग्रीन होना चाहिए. उसने कहा है इनफैक्ट हकीकत यह है कि आई एम श्योर मुझे यकीन है वी शुड हैव पुट इन अ हैंडफुल ऑफ पाउंड वीट. यानी इसमें जो था मुट्ठी भर जो था पाउंड वीट तालाब का पानी इन डाला था जो हमने मिड नाइट इकट्ठा किया था. आर यू श्योर आस्क्ड मॉड. Yes, replied Mildred, not very definitely. Not very definitely mean के वो definitely mean उर्दू means ज़रूर and English meaning with without doubt. Definitely वो English mean without doubt. Absolutely, absolutely mean बिल्कुल. Absolutely बिल्कुल sure. Maud asked again. You know what happened last time. I am quite sure. Instead, Mildred. Anyway, there is handful of pond weed laid out on each bench. I am positive we are supposed to put it in. Oh, all right. Oh, all right. And Maud go on. Then I cannot do any harm. Harm mean नुकसान. हाँ मीन नुकसान. मिल्डर ग्रैब्ड इंग्लिश मीन ग्रैस्प सडनली. उर्दू मीन झपट लेना या छीनना. द पॉन्ड वीट एंड ड्रॉप्ड इट इनटू द मिक्सचर. दे टुक टर्न्स एट स्टारिंग यानी स्टारिंग मीन स्पून मूव स्पून इट फॉर अ फ्यू मिनट्स अंटिल इट बिगेन टू टर्न डार्क ग्रीन. व्हाट अ हॉरिड कलर सेड मॉट. मॉट ने कहा है कि इसका कलर जो है वो कितना ड्रेडफुल मीन खौफनाक है. नाउ वी विल डू मीनिंग्स ऑफ डिफिकल्ट वर्ड्स मीनिंग. पोशन. पोशन मीन मेडिसन. इंस्टेंट डिमांडिंग समथिंग वेग्यूली इन अ वे डेट इज अनसर्टेन. स्टार्ट मूव स्पून. हॉरिड ड्रेडफुल. ग्रैब्ड ग्रैप स्टेनली. रेस्ट ऑफ द स्टोरी वी विल कंप्लीट इन नेक्स्ट लेक्चर इंशाल्लाह. योर होमवर्क इज reading page number 63, 64, 2 or 3 time and also you have to learn and write the meaning of the difficult words. Take care students. Allah Hafiz.